نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آيات 54. إن ربكم الله، بيشك رب تمہارا اللہ ہے، الذي جسنے خلق پیدا کیا، السماوات والارض آسمانوں اور زمین کو، فی ستت ایام 6 دنوں میں، ثم استوى على العرش پھر وہ بلند ہوا عرش پر، یغشی اللیل النہار وہ ڈھانپ دیتا ہے رات کو دن پر، یطلبہ حثیثا جو طلب کرتی ہے اسے تیزی سے، والشمس والقمر اور سورج اور چاند، والنجوم مسخرات بأمره اور چاند مسخرات جو مسخر کیے ہوئے ہیں، بأمره اس کے حکم کے، الا خبردار، له الخلق والامر اسی کے لیے ہے پیدا کرنا، والامر اور حکم دینا، تبارک اللہ بہت بابرکت ہے اللہ رب العالمین جو رب ہے تمام جہانوں کا. سبحان اللہ. یہ آیت آیت نمبر 54 کا ترجمہ میں نے پڑھا ہے. دیکھتے ہیں تفسیر کیا بتائی جا رہا ہے اس آیت میں. تو ان ربکم اللہ الذی خلق السماوات والارض فی ستت ایام. اب پچھلی آیتوں میں کفر اور شرک کی حقیقت اور ان کے برے انجام کا ذکر ہوا تھا. اب یہ جو آیتیں ہیں ان آیتوں میں توحید کے دلائل ہیں اور رب اللہ تعالیٰ کی معرفت دی جا رہی ہے ان آیت میں. ٹھیک ہے، کیا شروعات کہاں سے ہو رہی ہے؟ اِنَّا رَبَّكُمُ اللَّهُ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ فِي سِتَّتِ اَيَّامِ، بے شک رب تمہارا اللہ ہے. اِنَّا رَبَّكُمُ اللَّهُ، رب اور اللہ دونوں نام آئے. تو رب کسے کہتے ہیں؟ رب کہتے ہیں خالق، مالک، مدبر کو. تو رب جو ہے خالق بھی ہے، مالک بھی ہے، مدبر ہے. وہ کون ہے؟ اللہ. وہ اللہ ہی ہے. وہ اللہ کون؟ اللہ جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا. خلق السماوات والارض. خلقا، خلقا کسے کہتے ہیں؟ کیا مطلب آتا ہے خلقا کا؟ خلقا کہتے ہیں بغیر کسی مادے کے نئے سرے سے کسی چیز کو وجود میں لے آنا. تو اللہ تعالیٰ نے آسمانوں اور زمین کو بغیر کسی سابقہ نمونے کے 6 دنوں کی مدت میں پیدا فرمایا. 6 دنوں کی مدت میں، ہے نا؟ یہ جو ہے نا فی ستت ایام، 6 دنوں میں. تو ایام یوم سے ہے. یوم لغت میں اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ دن بھی ہوتا ہے اور وقت بھی ہوتا ہے. اب یہ 6 دنوں کی جو بات ہوئی ہے، یہ کون سے 6 دن ہیں؟ یا کیا یہ ہماری دنیا کے 6 دن ہیں، یا یہ وہ 6 دن ہیں جو وہ دن ایک دن اس کے برابر ہے جو اللہ تعالیٰ کے یہاں ایک دن 1000 سال کے برابر آتا ہے؟ جیسا کہ ہم قرآن مجید میں الگ الگ جگہوں پر پڑھتے ہیں کہ ایک دن 1000 سال کا ہے اللہ کے یہاں، اور 50,000 سال کا بھی ذکر آتا ہے. یہ کون سا دن ہے؟ تو یہ دیکھیں، یہ دنیا کے بھی 6 دن ہو سکتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ بندوں سے وہی خطاب کرتا ہے جو بندوں کی سمجھ بوجھ میں ہو. لیکن یہ لیس لائکلی بات ہے. دوسرے جو کچھ علماء کہتے ہیں کہ یہ دنیا کے 6 دن مراد نہیں ہے، کیونکہ دنیا کے دن تو وجود میں کب آئے تھے؟ وہ تو تب آئے تھے نا جب زمین اور سورج کی پیدائش ہو گئی تھی. اس کے بعد، اس کی پیدائش کے بعد وجود میں آئے دنیا کے یہ دن تو جو ہم آج دیکھ رہے ہیں نا. تو ابھی تو اللہ تعالیٰ بنا رہے ہیں زمین اور سورج. تو یہ تو ابھی اس وقت کی بات ہے کہ ابھی نہ تو زمین تھی اور نہ ہی سورج. تو یہ یا تو 1000 سال والے ایک دن کی بات ہے، جیسے کہ سورہ حج آیت 47 میں آتا ہے نا، وَإِنَّا يَوْمًا عِندَ رَبِّكَ الف صنعت مما تعدون، اور بے شک ایک دن نزدیک آپ کے رب کے مانند 1000 سال کے ہے اس سے جو تم گنتے ہو. تو اگر یہ 1000 سال والا ایک دن کے برابر ہے، تو اللہ تعالیٰ نے یعنی کہ 6 دن میں بنایا، یعنی کہ 6000 سال میں جو ہم گنتے ہیں اس میں بنایا ہے نا. اور تیسری رائے یہ ہے کہ یہ 6 ادوار میں اللہ تعالیٰ نے تخلیق کی، کیونکہ یوم کا مطلب وقت بھی آتا ہے نا، تو 6 ادوار میں تخلیق کی. خیر، اصل وقت تو اللہ تعالیٰ کو ہی معلوم ہے اب کہ کتنے وقت میں اللہ تعالیٰ نے اس کی تخلیق کی. ہمیں جیسا بتا دیا، بس اس پر یقین کر لیں. ٹھیک ہے، اور اللہ تعالیٰ کے یہاں بتانے کے پیچھے کیا حکمت ہے کہ 6 دنوں میں بنایا؟ اللہ تعالیٰ تو کن کہتے اور سب کچھ بن جاتا ہے نا، کن فیا کن. تو سعید بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں
कि अल्लाह इस चीज पर कादिर था कि वो आसमानों और जमीन को और जो कुछ उसके दरमियान है एक लम्हे में पैदा कर देता। बस इन चीजों को 6 दिन में पैदा करना दरअसल अपनी मखलूक को तालीम देना है कि वो काम को आराम से और मजबूती से करें, तरकीब से, खूबसूरती के साथ करें। समझ आई बात? यानी कि इंसान को ये सिखाना था कि वो जल्दबाजी ना मचाए हर काम में, क्योंकि जल्दबाजी से किया हुआ काम उसका आउटकम अच्छा नहीं होता है, वो चीजें मजबूती नहीं पाती, फिर अच्छे से नहीं बन पाती है ना। तो कामों को तरतीब के साथ, प्लानिंग के साथ और आराम से जैसे करना चाहिए, खूबसूरती के साथ, आसान तरीके से करना चाहिए, डिसिप्लिन के साथ, ये सिखाना मकसूद था। ठीक, आगे देखें क्या फरमाया। सुम स्तवा अल अर्श, फिर वो बुलंद हुआ अर्श पर। अब यहाँ जो बात आई है इस तवा के क्या मायने होते हैं, इसके कई मायने आते हैं कुरान मजीद में भी, ये डिफरेंट जगह यूज हुआ है। तो जैसे एक जगह इस्तेमाल हो, एक जगह ये आया है नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती के बारे में आया है ना, वस्तवत अलल जूदी, कि जूदी पहाड़ पर अपनी जगह बना ली। तो इस्तवा के मायने क्या हो गया, किसी मकाम पर जगह पकड़ना। ठीक है, फिर इरादा करने के मायने में भी आया है सुमस्तवा इल समा, फिर वो आसमान की तरफ मुतवज्जे हुआ, यानी कि अल्लाह ताला ने आसमान का इरादा किया। फिर गलबे और कब्जे के मायने में भी आता है इस्तवा, और बुलंदी के मायने में भी आता है। ठीक है, तो अल्लाह ताला के लिए यहाँ आया है, क्या फरमाया यहाँ पे, इस्तवा अल अर्श। तो इसका क्या मतलब होगा यहाँ पे, यानी कि अल्लाह ताला बुलंद हुआ, अल्लाह ताला बुलंद हुआ अर्श पर करार पकड़ा, जैसे कि अल्लाह ताला की जात के लायक है। अब किस हालत में है अल्लाह ताला वहां अर्श पर, इस्तवा किस हालत में है, बैठे हुए हैं, खड़े हुए हैं, वो हमें नहीं मालूम। इसकी कैफियत हमें नहीं मालूम, ना उसकी हद हमें मालूम है ना, ना ही हम इसको किसी चीज से तशबीह दे सकते और ना ही हम इसकी कोई मिसाल दे सकते। बेसिकली ये अकीदे की बात है जिस पर ईमान लाना फर्ज है और इनकार करना कुफ्र है। हमें पता, हम बस जो बता दिया कि अल्लाह ताला अर्श पर मुस्तवी है जिस तरह उसकी जात के लायक है, इस पर हमें ईमान लाना है और ये फर्ज है हमारे लिए। ठीक है, चले आगे क्या फरमाया इसमें। अब ये बात हो गई कि अल्लाह ताला जो तुम्हारा रब है उसने जमीन आसमानों और जमीन को 6 दिनों में उसकी तखलीक की, और फिर वो उसके बाद बुलंद हुआ अर्श पर, इस्तवा अल अर्श। आगे फरमा रहे अल्लाह ताला युक्षिल लैल नहारा, वो ढांप देता है रात को दिन पर, रात दिन को ढांप देती है, यानी कि दिन की रोशनी खत्म कर देती है। जब रात आती है तो दिन की रोशनी खत्म हो जाती ना, तो यहाँ इसलिए बताया कि वो ढांप देता है रात को दिन पर। फिर आगे फरमाया यतलुबुहु हसीसा, जो तलब करता है उसे तेजी से, या जो तलब करती है उसे तेजी से। अब ये हसीसन जो है, ये वर्ड जो है, इसका क्या मतलब होता है? इसका वैसे तो मतलब होता है उकसाना, तरगीब देना, बगैर वक्फे के किसी चीज के पीछे तेजी के साथ चले आना, पीछे पीछे चले आना। यानी कि क्या मतलब हुआ यहाँ पे, यतलुबुहु हसीसा, यानी रात दिन का तेजी से पीछा करती है, या दोनों ही जो है तेजी तेज रफ्तार से एक दूसरे को तलब करते हैं, यहाँ तक कि उसको जा पकड़ते हैं, उससे जा मिलते हैं। कैसे, हम देखते हैं ना रोज सुबह शाम इसका हमारे सामने नजारा होता है, किस तरह जो है दिन की रोशनी फैली होती है और शाम के वक्त जब रात आने लगती है तो अंधेरा फैलने लगता है और रोशनी सिमटती चली जाती है। कैसे, ऐसे लग रहा होता है ना जैसे पीछे से अंधेरा जो है रोशनी का पीछा कर रहा करता चला आ रहा है। इसी तरह जब सुबह सुबह की जब पौं फटती है तो रात का अंधेरा जो छाया होता है तो वो सिमटने लगता है और रोशनी फैलने लगती है, जैसे कि रोशनी पीछे से अंधेरे का तेजी से पीछा कर रही हो, है ना। तो यही बात यहाँ हो रही है, यतलुबुहु हसीसा। तो ये सब क्या है, ये सब अल्लाह ताला की कुव्वत की निशानियां हैं जिसमें इंसान जो है कोई मुदाखलत नहीं कर सकता, ना तो दिन को रात ही बना सकता है और ना रात को दिन बना सकता है। यहाँ पे हमें अल्लाह ताला की कुव्वत, उसकी बादशाहत, उसकी मिल्कियत, उसकी सारी जो इख्तियारात हैं वो समझ में आ रहे हैं, है ना। आगे आगे क्या है अल्लाह ताला की निशानियों में, व शम्सा वल कमरा, और सूरज और चांद, व नुजूमा और सितारे, मुसख्खरातिम बि अम्री, जो मुसख्खर किए हुए हैं उसके हुक्म के, ये सब भी अल्लाह ताला के हुक्म के पूरे पूरे मुती हैं, अल्लाह के हुक्म के ताबे हैं, है ना। सूरज चांद सितारे सब अल्लाह ताला ने जो निजाम बना दिया उसी निजाम के तहत ये अपना अपना काम कर रहे हैं, है ना।
जो वक्त और जो रास्ता अल्लाह ताला ने उनके लिए मुतय्यन कर दिया है, उसी पर ये पाबंदी से चलते चले आ रहे हैं। हजारों साल हो गए, करोड़ों साल हो गए, और ये सिलसिला जो है जारी है, और कभी भी ये चीजें अपनी जगह से इधर उधर दाएं बाएं नहीं होती, और ताखिर नहीं होती ना जल्दी होती, है ना। जो वक्त और जो रास्ता उनको बता दिया, उसी पर ये अपना काम करते चले आ रहे हैं, जैसा कि अल्लाह ताला ने इनको करने का हुक्म दिया है। तो ये अल्लाह ताला के हुक्म के ताबे हैं, है ना। आगे देखें, अला लहुल खल्क, खबरदार उसी के लिए है पैदा करना, वल अम्र और हुक्म देना। अला सुन लो, खबरदार, तो अला कहकर जो बात आती है ना आगे, वो बहुत अहम बात होती है, यानी कि इंसान को उसे तवज्जो से सुनना चाहिए, गौर व फिक्र करना चाहिए, उसे समझना चाहिए और उस पर अमल भी करना चाहिए। और उस पर गौर व फिक्र करना मेन चीज है कि क्या बताया जा रहा है, क्या कहा जा रहा है। अला खबरदार उसी के लिए है पैदा करना और हुक्म देना। अला लहुल खल्क, यानी कि सारी मखलूक अल्लाह ताला की ही है, हर चीज की तखलीक अल्लाह ताला ने ही की है, और हुक्म भी हर चीज पर अल्लाह का ही चलता है, अल्लाह की ही जो तदबीर है उसके मुताबिक हर चीज काम कर रही है। क्योंकि जो बनाने वाला है, फिर हुक्म भी तो उसी का ही चलेगा ना उस पर, या किसी और का चलेगा, बनाने वाले का ही चलेगा ना। तो अल्लाह ही खालिक है, अल्लाह ही हाकिम भी है, कामिल इख्तियार जो है वो अल्लाह के ही है, और सारी तमाम मिल्कियात जो है अल्लाह की ही है, कोई इसमें शरीक नहीं है। तबारक अल्लाह रब्बुल आलमीन, बहुत बाबरकत है अल्लाह जो तमाम जहानों का रब है। बाबरकत अल्लाह ताला के लिए आया। वैसे बरकत किसे कहते हैं? बरकत कहते हैं खैर कसीर को, बरकत कहते हैं किसी चीज का नशो नुमा होना, उसका बढ़ना, ज्यादा होना, पायदार होना। अब अल्लाह ताला क्या बताया, बहुत बरकत है अल्लाह, अल्लाह ताला बहुत बरकतों वाला है, खूबियों से माला माल है, खैर एहसान और अजमत वाला है अल्लाह ताला। और अल्लाह ताला, इसमें ये भी बात आ जाती है अल्लाह ताला का बाबरकत होने में, कि अल्लाह ताला ने कायनात में जो भी चीजें बनाई है ना, और जिस मकसद के लिए बनाई है, उन चीजों में भी बरकत है, यानी कि वो चीजें जो है ना, वो भी अपना काम भरपूर तरीके से कर रही हैं, और हर चीज जो है नशोनुमा हो रही है, हर चीज जारी है, और अपने मकसद को सही तरीके से अंजाम भी दे रही है। ठीक है, अल्लाह ताला बहुत बाबरकत है जो रब्बुल आलमीन है, तमाम जहानों का रब है अल्लाह ताला। तो इस आयत से हमें बहुत सारी बातें समझ में आ रही है ना। क्या क्या बातें समझ में आई? सबसे पहले तो ये बात समझ में आ रही है, इस आयत से हमें क्या पता चला, अल्लाह ताला का तारुफ हो रहा है, अल्लाह ताला की मार्फत हमें मिल रही है ना, उसकी बड़ाई, उसकी किबरियाई, उसकी मिल्कियत, उसकी बादशाहत, इसकी पहचान हमें हो रही है। अल्लाह ताला खालिक है, हर चीज को अल्लाह ताला ने ही, हर चीज की तखलीक अल्लाह ताला ने ही की है ना, तो हर चीज पर हुक्म भी उसी का चल रहा है। और क्योंकि देखें, हम भी अल्लाह की ही मखलूक हैं, तो हम पर भी ये बात लाजिम है कि हम अल्लाह ताला के हुक्मों को माने और उसके इताद गुजार फरमा बरदार बन जाएं, क्योंकि हमें भी तो अल्लाह ने पैदा किया है ना, अल्लाह ने बनाया है, तो हम पे भी तो उसी का हुक्म चलना चाहिए ना, लेकिन हम उसके हुक्म से बाहर निकल जाते हैं, है ना। फिर देखें कि ये कायनात मुसलसल हरकत में है, तो हम भी कायनात का हिस्सा हैं, तो हमें भी मुसलसल हरकत में रहना चाहिए। कौन सी हरकत? गलत चीजों की हरकत नहीं, हरकत मतलब कोशिश करते रहना चाहिए। कौन सी कोशिशें? अल्लाह ताला की इताअत करने की, अल्लाह ताला के हुक्मों को मानने की कोशिश करते रहना चाहिए, ना कि अपनी ख्वाहिशात के पीछे भागते रहने की कोशिश, अपनी मर्जियां चलाने की कोशिश नहीं करना चाहिए, अल्लाह ताला की फरमाबरदारी की कोशिश में मुसलसल लगे रहना चाहिए हमें। ठीक है, और जो इम्पोर्टेंट बात इस आयत से अहम बात हमें पता चल रही है, जिसकी तरफ यहाँ इशारा है, कि अभी जो पीछे जैसे मैंने बात करी कि अल्लाह ने इस कायनात की हर चीज को बनाया, और हर चीज को वो अपने हुक्म के मुताबिक चला भी रहा है, तो इंसान भी तो उस कायनात का हिस्सा है, उस निजाम, अल्लाह ताला ने उसके लिए भी तो एक निजाम रखा है ना। अल्लाह ताला ने इंसान को बना बनाकर ऐसे ही तो नहीं छोड़ दिया बेलगाम, उसके लिए भी तो अल्लाह ताला ने अहकामात दिए, शरीयत दे दी है एक, तो इस शरीयत को फॉलो करने को कहा है ना अल्लाह ताला ने हमें, और अल्लाह ताला देख भी रहा है, इंसानों को आजमा भी रहा है कि कौन फॉलो कर रहा है, कौन मान रहा है, कौन नहीं मान रहा है, अल्लाह ताला ये निगरान है ना हमारी सारी हरकतों पर। तो कल क्यामत के दिन ये सारी चीजें हमारे सामने आ जाएंगी, अल्लाह ताला हमारा एक एक चीज का हिसाब ले लेगा। इसलिए क्या जरूरत है हमें, जरूरत है कि हम अपनी खुशी से अपने रब्बुल आलमीन के सामने झुक जाएं
और उसी की इबादत करें हम, सिर्फ उसी की इबादत करें और सिर्फ उसी के साथ उसी के फरमा बरदार हो जाएं हम, जैसा उसने करने को कहा है, जो करने को कहा है, जिस निजाम को फॉलो करने को कहा है, हम भी उसी निजाम को फॉलो करने लगे, है ना। तो इसमें हमारे लिए भी सबक है। और देखें इबादत में बेहतरीन इबादत क्या बताइए, दुआ करना। तो इसलिए आगे अब दुआ की बात आ रही है अगली आयत में, आयत 55। उदउ रब्बकुम तदर्रुअन व खुफिया, पुकारो अपने रब को आजजी से और चुपके चुपके। इन्नहु ला युहिब्बुल मुअतदीन, बेशक वो नहीं, वो पसंद करता हद से तजावुज करने वालों को। क्या बात हो रही है, उदउ रब्बकुम, पुकारो अपने रब को, वो रब जो सारी कायनात का रब है, वो तुम्हारा भी रब है, तुम उसी रब को पुकारो, उसी से मदद मांगो, उसी की इबादत करो बस, तुम किसी और को नहीं, अपने रब को पुकारो। और उदउ दुआ से है ना, दुआ दुआ में क्या चीजें आ जाती हैं, दुआ दो तरह की होती है ना, दुआए मसला और दुआए इबादा। जो हम अल्लाह ताला से सवाल करते हैं, मांगते हैं, है ना, अपनी हाजतें उसके सामने रखते हैं, वो क्या होता है, दुआए मसला। और दुआए इबादा जो हम इबादत करते हैं, जिसमें अल्लाह ताला का जिक्र है, अल्लाह को पुकारना है, नमाज वगैरह, वो दुआ इबादा। तो यहाँ इस आयत में खास तौर पर दुआ दुआ मांगने की बात हो रही है ना, दुआ करने के मायने में ये बातें हो रही हैं, क्योंकि इसकी आगे सिफात भी बना बयान है ना कि अपने रब को कैसे पुकारना है। तो फरमाया पुकारो अपने रब को तदर्रुअन व खुफिया, तदर्रुअन पहले जो बात हो रही है कैसे पुकारना है, ये बताया गया कि दुआ कैसे करनी चाहिए, तरीका बता दिया गया। तदर्रुअन, ये तदर्रुअन क्या होता है, तदर्रुअन आजिजी के साथ। तदर्रु किसे कहते हैं, तदर्रु कहते हैं ऐसी आजिजी जिसमें दूसरों के सामने अपना इजहार जिल्लत किया जाए, अपने आप को कमजोर जो है शो किया जाए, एतराफ किया जाए कि हाँ मैं कमजोर हूँ, मेरी कोई हैसियत नहीं है, और अपने गुनाहों को याद करके खुद को कुछ ना समझते हुए आजिजी के साथ दुआ करने को तदर्रुअन में आ जाता है, कि तदर्रुअन में क्या है, इस तरह से हम दुआ करें। इब्ने अब्बास ने जो है तदर्रु का मायना क्या किया है, इसमें दो चीजें बताई हैं, रग़बत और खौफ के साथ पुकारो, और दूसरा बेसिकली इसमें इब्ने अब्बास ने जो मायना किया है वो किया है रग़बत और खौफ के साथ पुकारो, और दूसरा जो मायना करते हैं इसका तदर्रु का, वो भी किया जाता है आजजी और खुलूस के साथ पुकारो, ठीक है। और चुपके चुपके दूसरी क्या, दूसरा क्या तरीका बताया है, वह खुफिया, एक तो है आजजी करते हुए और दूसरा क्या है, खुफिया, चुपके चुपके पुकारने को कहा जा रहा है, खुफियतन। इसमें कैसे आ जाएगा, यानी कि आहिस्ता आहिस्ता दिल ही दिल में, चीख चिल्लाकर पुकारने को नहीं कहा जा रहा है, जैसे कुछ लोग चीख चिल्लाकर अपनी दुआएं करते हैं, चुपके चुपके पुकारने को कहा जा रहा है, सही है। और चुपके चुपके पुकारने से क्या होता है, रियाकारी भी नहीं होती है और इंसान की नीयत भी दुरुस्त रहती है, दिल में जो इखलास है वो बरकरार रहता है ना। तो तदर्रो जो होता है वो तो जिस्मानी कैफियत होती है, और ये जो खुफिया है दिल ही दिल में पुकारना, ये क्या होती है, ये दिल की कैफियत होती है, अंदरूनी कैफियत होती है। तो अल्लाह ताला की इताअत और इबादत, उससे दुआ करने में हमें कैसे पेश आना है, जिल्लत और आजजी का इजहार हमें करना है और रियाकारी से हमें बचना है। रियाकारी से बचना बहुत जरूरी है। देखिए मुनाफिक का ये तर्ज अमल होता है कि वो जो है दिखावे के काम करते हैं, तन्हाई में रब को इस तरह नहीं पुकारते वो मुनाफिक, आजजी और गिड़गिड़ा कर, जैसे कि वो लोगों के सामने पुकारते हैं। तो ये मुनाफिकाना अंदाज होता है कि चिल्ला चिल्ला कर और जोर जोर से रब को पुकारना। इब्नुल कय्यम रहमतुल्लाह अलैह ने ये चुपके चुपके दुआ से मांगने का जो फायदे बताए, बहुत सारे फायदे बताए, थोड़ा सा देख लेते हैं इसके बारे में कि इसकी क्या हिकमत है चुपके चुपके दुआ मांगने में। तो वो कहते हैं एक तो इससे ईमान बढ़ता है, वो कहते हैं इससे ईमान बढ़ जाता है, क्योंकि इस तरह मांगने वाला ये जानता है कि अल्लाह उसकी खुफिया दुआ भी सुन रहा है। तो ये ईमान की बात हो गई ना, कि इंसान को ये पता है कि अल्लाह उसकी चुपके चुपके कही हुई बातें भी, दुआएं भी सुन रहा है। तो ईमान का बढ़ना एक तो ये फायदा हुआ, दूसरा क्या है, ये अदब और तज़ीम का तकाजा है। अदब और तज़ीम कैसे है, अब देखे ना दुनिया में कोई बड़े रुतबे वाला इंसान होता है, कोई बादशाह है या बड़े ओहदे पे कोई इंसान है ना, तो उससे जब कोई हम बात करने जाते हैं तो कैसे करते हैं, अकड़ के करते हैं, चिल्ला चीख चिल्ला कर करते हैं, या धीरे धीरे करते हैं, आजिज़ी के साथ करते हैं, है ना, धीरे धीरे करते हैं ना उससे बात, कि बस हाँ हमारी बात वो सुन ले, चिल्लाएंगे तो क्या होगा, वो तो नाराज हो जाएगा और हमें निकाल देगा अपने दरबार से, अपनी उससे बाहर। खैर अल्लाह ताला के लिए तो वलिल्लाहिल मसलुल आला, उसके लिए तो कोई मिसाल है ही नहीं, लेकिन फिर भी
तो एक बस समझने के लिए मैं ये बात बता रही हूँ, है ना। तो ये अदब में है कि अल्लाह के सामने आवाज को धीमा रखा जाए, चुपके चुपके अपनी बात को उससे कहा जाए धीरे धीरे, है ना। ठीक है, फिर अगला जो उन्होंने फायदा बताया है कि चुपके चुपके मांगने का क्या फायदा है, आजजी और खुशू के लिहाज से ये ज्यादा मौसर है। यानी जब इंसान चुपके चुपके पुकारता है ना अल्लाह को, तो उसके अंदर और ज्यादा आजजी आती है, और ज्यादा हम्बल हो जाता है वो। फिर अगला जो फायदा फोर्थ नंबर का बताया कि इखलास में ज्यादा मौसर होता है। फिर इसी तरह दिल जमाई के एतबार से ज्यादा मौसर है, यानी कि इंसान ज्यादा फोकस्ड होता है जब धीरे धीरे दुआ मांगता है, धीरे धीरे अपने रब को पुकारता है ना। फिर रब का अल्लाह का कुर्ब भी उसको ज्यादा महसूस होता है। देखिए ना, जब सरगोशी करते हैं तो सरगोशी किससे की जाती है, अपने करीब तरीन के साथ सरगोशी की जाती है ना। चुपके चुपके कान कान में बातें कर रहे होते हैं अपने दोस्तों से, अपने करीब तरीन से, अपने महबूब से। तो अल्लाह का कुर्ब इसी तरह, जब हम सरगोशी करते हैं, धीमे धीमे दुआ मांगते हैं, तो अल्लाह ताला का कुर्ब भी हमें ज्यादा महसूस होता है। कुर्ब ये ज्यादा महसूस करने का जरिया है। ठीक है, फिर दुआ की कबूलियत बढ़ जाती है इस तरह से जब दुआ मांगी जाए। फिर दुआ में खलल भी नहीं आता है चुपके चुपके मांगने से, है ना। सब चीजों से कटकर अल्लाह ताला की तरफ तवज्जो हो जाती है, क्योंकि जब हम इंसान चुपके चुपके दुआ मांगेगा कोने में बैठ के, तो वही बात हो गई, ज्यादा फोकस भी रहेगा और दो बाकी आसपास की चीजों से उसका ध्यान भी हट जाएगा, और फिर दुआ करना अल्लाह का जिक्र भी है। तो ये सारे फायदे हैं चुपके चुपके दुआ मांगने के। ठीक है, आगे फरमाया, इन्नहु ला युहिब्बुल मुतदीन, बेशक वो नहीं, वो पसंद करता हद से तजावुज करने वालों को, हद से बढ़ने वालों को अल्लाह ताला पसंद नहीं करता। इंसान किसी भी चीज में हद से बढ़े, अल्लाह ताला को पसंद नहीं है, एतदाल पसंद है अल्लाह ताला। और दुआ में भी, यहाँ दुआ की बात हुई है ना, तो दुआ में भी अल्लाह ताला हद से बढ़ने वालों को पसंद नहीं करता, जो लोग दुआ में हद से बढ़ जाते हैं। तो दुआ में हद से बढ़ना क्या चीज है, ये भी तो पता होना चाहिए। इसमें यही आ जाता है, चीखना, चिल्लाना, शोर मचाना, बेअदबी से दुआ मांगना, ये सब हद से बढ़ने में आ जाता है। इसी तरह मायूसी के साथ दुआ करना, दुआ तो मांग रहे हैं लेकिन है ही नहीं कि उम्मीद के जो है कबूल होगी। इसी तरह बेसब्रेपन की का मुजाहिरा करना दुआ मांग के, कि जल्दी हो जाए, जल्दी हो जाए, है ना। फिर ऐसी चीजें मांगना जो हराम है, ये भी जो है हद से बढ़ने में आ जाता है। फिर दूसरों की हलाकत की दुआ करना, दूसरों पर लानत करना, या अपने पर लानत करना, या अपने ही नफ्स के खिलाफ दुआ करना, कतअ रहमी की दुआ, गुनाह के कामों की दुआ, जुल्म ज्यादती की दुआ करना, ये सारी चीजें इसमें आ जाती हैं हद से बढ़ने में। ठीक है, फिर अपने लिए ऐसे दर्जे मांगना जिसके जिसका इंसान मुस्तहिक नहीं होता, जैसे वो दर्जे जो अंबिया इकराम के दर्जे हैं उनके लिए मखसूस हैं, वो दर्जे अपने लिए मांगना। ठीक है, फिर दुआई ना मांगना, या दुआ अल्लाह के अलावा दूसरों से दुआ मांगना, दूसरों को पुकारना, या ऐसे अल्फाजों से दुआ करना जिनका मायना कुछ का कुछ हो जाता है। ये सब क्या चीजें हैं हद से बढ़ जाने में आ जाती हैं दुआ के मामले में। ठीक है, तो हमें यहाँ इस आयत में दुआ के आदाब बता दिए गए कि हमें दुआ कैसी करनी है। दुआ आजजी के साथ करनी है, चुपके चुपके दुआ करनी है, पूरा इखलास हमारे अंदर होना चाहिए, हमारे दिल बिल्कुल अल्लाह की तरफ जो है मुतवज्जे होना चाहिए, हमारी नीयत खालिस होनी चाहिए, पूरा यकीन रखते हुए दुआ करनी चाहिए कि हाँ ये दुआ जरूर कबूल होगी। फिर बेसब्रापन नहीं करना चाहिए, मायूस नहीं होना चाहिए दुआ करके, है ना। और दुआ कैसे करते हैं, अल्लाह ताला की हम्द सना करके, दुरूद पढ़कर दुआ करना करनी चाहिए, अल्लाह ताला के अच्छे अच्छे नामों को पुकार कर दुआ करनी चाहिए, अपने नेक आमालों का वसीला बनाकर दुआ करनी चाहिए। फिर दुआएं कबूल हो इसके लिए हमें हलाल रोजी का एहतमाम भी करना चाहिए। फिर रो रो कर, गिड़गिड़ा कर दुआ करनी चाहिए, बार बार एक दुआ हम मांग सकते हैं, तकरार के साथ दुआ मांगी जा सकती है, और दुआ मांगने में तसन्नो और तकल्लुफ नहीं करना चाहिए, शेरो शायरी नहीं करनी चाहिए, मुबालगा राई नहीं करनी चाहिए, जामे कलमात के साथ दुआ मांगनी चाहिए, जैसे कि आपसे सलम हमें सिखा के गए हैं। तो ये सारे आदाब हो गए दुआ करने की। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आयत देखते हैं, आयत 56। वला तुफसिदू फिल अर्दी बाद इस्लाहिहा, और ना तुम फसाद करो जमीन में बाद उसकी इस्लाह के, वदउहू खौफं व तमअ, और पुकारो से खौफ और उम्मीद से, इन्न रहमतुल्लाहि करीबुम मिनल मुहसिनीन, बेशक रहमत अल्लाह की करीब है
एहसान करने वालों के। अब फरमाया जा रहा है, वला तुफसिदू फिल अर्दी बादा इस्लाहिहा, और ना तुम फसाद करो जमीन में उसकी इस्लाह के बाद। देखिए अल्लाह ताला ने जमीन को इस्लाह के साथ पैदा किया था, हर चीज का निजाम अल्लाह ताला ने दुरुस्त रखा, एतदाल रखा है पूरे निजाम में, एक बैलेंस कायम किया है ना। अल्लाह ताला ने जमीन की शुरुआत इस्लाह पर ही की थी, लेकिन लोगों ने उसे बिगाड़ दिया। अल्लाह ताला ने फसाद बिगाड़ के साथ जमीन नहीं पैदा की थी, इस्लाह के साथ की थी। ये बिगाड़ पैदा किया लोगों ने, बंदों ने हर तरह से बिगाड़ पैदा कर दिया, हिस्सी भी और जहनी भी, अकाइद के लिए लिहाज से भी। अल्लाह ताला ने तो तौहीद रखी थी, लेकिन इंसानों ने शिर्क शुरू कर दिया। इसी तरह अल्लाह ताला ने तो अमन अमान रखा था, लेकिन अमन अमान के बजाय दंगे फसाद शुरू कर दिए, कत्लो गारत शुरू कर दिया, बदअमनी फैला दी चारों तरफ। और इसी तरह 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 का वाटर पॉल्यूशन, एयर पॉल्यूशन, लैंड पॉल्यूशन, हर तरह का पॉल्यूशन फैला दिया, दरख्त काट कर, जानवरों को मार कर, ये धुआं वाली चीजें, ये सारी चीजें, और रिसोर्सेज का गलत इस्तेमाल करके, इसराफ करके रिसोर्सेज में, है ना। जैसे कि सूरह रूम आयत 41 में भी अल्लाह ताला फरमाते हैं, जहर अल फसादु फिल बर्री वल बहरी बिमा कसबत अईदी नास, कि जाहिर हो गया फसाद खुशकी और समुन्दर में बावजह उसके जो कमाई की लोगों के हाथों ने, यानी कि लोगों ने जो है ये फसाद मचाया। सूरह रूम में भी हमें ये बात पता चल रही है ना। और सबसे बड़ा फसाद क्या होता है जमीन पर, सबसे बड़ा फसाद शिर्क है ना, और ये कि इंसान अल्लाह की बंदगी छोड़कर औरों की बंदगी शुरू कर दे, या औरों की तो बंदगी ना कर रहा हो लेकिन अपने ही नफ्स की बंदगी शुरू कर दे, अपनी नफसानी ख्वाहिशात को जो है अपना इला बना ले, है ना, अपने ही नफ्स के पुजारी बन जाएं लोग। तो ये सारी चीजें क्या हैं, ये फसाद करने में आती हैं। अल्लाह की नाफरमानियां जो करते हैं, जुल्म ज्यादतियां जो करते हैं, फसाद फैलाते हैं। इसी तरह नेकियां तो कर ली, लेकिन फिर नेकियों के बाद फिर गुनाह करने लग गए, अपनी नेकियां जाया कर दी, तो क्या हुआ, इस्लाह के बाद फसाद कर दिया। तो यहाँ पे यही कहा जा रहा है कि वला तुफसिदू फिल अर्दी बादा इस्लाहिहा, कि जमीन में उसकी इस्लाह के बाद फसाद ना करो। जमीन अल्लाह की है, हुक्म भी अल्लाह का ही चलेगा यहाँ पे। इंसान को, इंसानों को भी अल्लाह का ही हुक्म मानना है, और अगर इंसान उसका हुक्म ना माने तो क्या कर रहे हैं, फसाद कर रहे हैं। तो फसाद नहीं करना है, क्या करना है, इस्लाह के साथ रहना है, और ना तुम फसाद करो जमीन में बाद उसकी इस्लाह के। अल्लाह ने सारी चीजें इस्लाह के साथ पैदा करी है, उसको दुरुस्त ही रहने दो, उसमें फसाद ना फैलाओ, ठीक है। और फिर आगे क्या फरमाया, फिर दुआ की बात आ गई, बाद ओहो खौफन खौफा व तमा, और पुकारो उसे खौफ और उम्मीद से, खौफ और उम्मीद के साथ अपने रब को पुकारो। और ये खौफ और उम्मीद के साथ अल्लाह ताला को पुकारना, ये अंबिया की भी सिफत बताई है, सूरह अंबिया आयत नंबर 90 में। उसमें क्या फरमाया अल्लाह ताला ने, वयदउना रगबा व रहबा, और वो पुकारते थे हमें रगबत और खौफ से। कौन, नबियों की बात हो रही है, कि वो पुकारते थे हमें रगबत और खौफ से, रगबत यानी उम्मीद और खौफ से। तो दुआ जब भी की जाए तो उसकी कबूलियत की जो ना उम्मीद होनी चाहिए, और अल्लाह ताला का डर भी होना चाहिए। जब भी दुआ करेंगे तो कैसे करेंगे, एक तो खौफ होना चाहिए अल्लाह ताला का, और रगबत उम्मीद भी होनी चाहिए, अल्लाह ताला से उम्मीदें हमें रखनी चाहिए। इसी तरह इबादत जब हम करेंगे उसमें भी जो है खौफ और उम्मीद के बीच रहना चाहिए, यानी कि जहन्नम का खौफ भी होना चाहिए और जन्नत की उम्मीद भी होनी चाहिए, ठीक है। और खौफ की जब बात होती है तो खौफ के ना तीन दर्जे होते हैं, खौफ के तीन दर्जे होते हैं। एक होता है कमजोर खौफ, एक होता है ताकतवर खौफ, और एक होता है शदीद खौफ। तो कमजोर खौफ तो होता है कि जिसका दिल में खटका पैदा होता है, लेकिन उसका कोई असर नहीं होता इंसान पर, ना तो वो अंदरूनी दिल पर कोई असर करता है वो खौफ, ना ही उसके जाहिरी पर कोई असर होता है, उसका अमल वगैरह कुछ नहीं बदलता, बस एक ख्याल आया, खौफ आया उसे, थोड़ा सा किसी डराने वाली चीज का उसको ख्याल आता है और वो ख्याल फिर चला जाता है, यानी कि उसमें कोई भी किसी भी तरह की तब्दीली नहीं आती है, ठीक है। ये होता है कमजोर खौफ। और ताकतवर खौफ क्या होता है, जिससे इंसान के अमल में तब्दीली आ जाती है, और ये खौफ जो है होना चाहिए हमें अल्लाह ताला का।
कौन सा है ये जिससे अमल में तब्दीली आए, और तीसरा कौन सा है, शदीद खौफ, इसमें क्या होता है जिससे इंसान मायूस होकर बैठ जाता है, नाउम्मीद होकर बैठ जाता है, मतलब वो इतना खौफ होता है कि कुछ कुछ करता ही नहीं है और बिल्कुल मायूसी वाली नाउम्मीदी वाली कैफियत में चला जाता है, और ये खौफ पसंदीदा नहीं होता है। ठीक है, अब इसमें देखें लोगों के खौफ के एतबार से तीन दर्जे होते हैं, अभी तो खौफ के मैंने बात बताई, अब लोगों के खौफ के एतबार से भी तीन दर्जे होते हैं। एक होता है आम लोगों का डरना, आम लोग क्या है, अपने गुनाहों से डरते हैं। फिर दूसरा होता है खास लोगों का डरना, जो कि अपने खात्मे के बारे में डरते रहते कि हमारा खात्मा कैसा होगा। और एक होता है तीसरा खासम खास लोगों का डरना, कि कहीं हम अल्लाह के मुकर्रबीन होने से पीछे ना रह जाएं, हैं, जो कि अपने दर्जों की फिक्र करते हैं कि हम मुकर्रबीन में से हों और कहीं हम मुकर्रबीन होने में से ना रह जाएं, वो वाला डरना। अब देखें ये तो बात हो गई खौफ की, अब उम्मीद को देख लीजिए इसी तरह। तो उम्मीद की जब हम बात करते हैं, ये जो आप रिपीट करने कह रहे हैं ना, इंशाल्लाह लेक्चर के बाद में मैं बता दूंगी, दोबारा पूछ लीजिएगा। उम्मीद की जो बात होती है, उम्मीद के भी तीन दर्जे बताए हैं। एक होता है पहला दर्जा अल्लाह की रहमत की उम्मीद, किसकी रहमत की उम्मीद होना। अब अल्लाह की रहमत की उम्मीद होगी तो क्या होगा, इसकी वजह से इंसान नेकियों के काम करता है और बुराइयों को छोड़ देता है, और ये अच्छी उम्मीद होती है, सही। और दूसरा होता है नाफरमानियों और कोताहियों के बावजूद उम्मीद रखना, यानी कि इंसान नाफरमानियां भी करे जा रहा है, गलतियों पे गलतियां करे जा रहा है, फिर भी उम्मीद रख रहा है, ये क्या होता है, ये तो इंसान खुद को धोखे में डाल रहा है ना, सोचता है कि बुरे काम करते रहेंगे, अपनी मर्जी ख्वाहिशात को फॉलो करते रहेंगे और अल्लाह माफ कर देगा, इस तरह की उम्मीद रखना। और तीसरा क्या है, ऐसी उम्मीद जो बेखौफी के हद तक जा पहुंचे, जो ऐसे लोग भी होते हैं ना जो अल्लाह से बिल्कुल नहीं डरते, बिल्कुल कुछ भी उनको जरा सा भी डर नहीं होता अल्लाह से, लेकिन उम्मीद क्या होती है कि हम तो बख्शे बख्शाए हैं, बख्श ही दिए जाएंगे, तो यह उम्मीद नापसंदीदा है। और देखें उम्मीद के साथ खौफ होना बहुत जरूरी है, क्योंकि अल्लाह ताला खुद फरमा रहे हैं ना, उम्मीद और खौफ से पुकारो ना, ये बताया जा रहा है ना, तो उम्मीद का और खौफ का दोनों साथ होना चाहिए। वदोहु खौफन व तमा, ये बात कही जा रही है, ठीक है। और फिर आप देखें उम्मीद रखने वालों के जो होते हैं, उम्मीद रखने वाले लोग वो भी तीन तरह के होते हैं। एक तो वो होते हैं जो अल्लाह से बस सवाब की उम्मीद रखते हैं, जो आम लोग होते हैं। दूसरे खास लोग होते हैं जो अल्लाह की रजामंदी की, रजा की उम्मीद रखते हैं, ठीक है। और तीसरे खासम खास लोग जो अल्लाह से मोहब्बत करते हैं और उसकी मुलाकात की उम्मीद रखते हैं, उससे मुलाकात का शौक रखते हैं। तो उम्मीद रखने वाले भी तीन तरह के लोग हैं, हम कौन से हैं पता नहीं है, अपना भी जायजा लें। तो क्या पता चला कि इंसान अल्लाह ताला को पुकारे कैसे, खौफ भी होना चाहिए पुकारते वक्त और उम्मीद भी होनी चाहिए, एतदाल का रास्ता अपनाना चाहिए, है ना, खौफ की वजह से गुनाह भी छोड़ दें हम लोग और उम्मीद रखते हुए नेकी के काम भी करें, इबादतों में भी हमारी खौफ और उम्मीद दोनों रहना चाहिए। आगे फरमाया इन्ना रहमत अल्लाह ही करीब मिन अल मुहसिनीन, बेशक रहमत अल्लाह की करीब है एहसान करने वालों के साथ। अल्लाह की रहमत किस पर होती है, मुहसिनीन पर होती है, और मुहसिनीन कौन है, मुहसिनीन किसे कहते हैं जो एहसान के साथ नेक अमल करते हैं, उन लोगों को मुहसिनीन कहा जाता है, जो अपनी जो काम कर रहे होते हैं उनका नियत जो होती है वो खालिस अल्लाह ताला के लिए होती है, खालिस अमल करने वाले, और दूसरों के साथ वो खैर भलाई करते हैं, उसका बदला वो दुनिया में नहीं चाहते, है ना, वो अल्लाह की रजामंदी के लिए बस नेकी के काम करते चले आते हैं, करते चले आते हैं। तो अल्लाह की रहमत ऐसे ही बंदों पर होती है, और अल्लाह का कुर्ब भी जो है ऐसे ही बंदों को हासिल होता है जो कि मोहसिनीन होते हैं, है ना। और दुआओं का कबूल होना ये भी तो अल्लाह की रहमत है ना, तो दुआएं कबूल भी मोहसिनीन की होती हैं। आज आप देखें हम कहते हैं हमारी दुआएं कबूल नहीं हो रही, हाँ पूरी दुनिया दुआ कर रही है, दुआएं कबूल नहीं हो रही है खास चीज के लिए, तो आप जायजा लें दुआएं किसकी कबूल होती है, मोहसिनीन की कबूल होती है, तो आज हमने मोहसिन होना छोड़ दिया है ना। देखें ये बहुत बड़ा रीजन है कि आज हम इस मोहसिनीन की कैटेगरी से बाहर निकल गए हैं, तो हमारी दुआएं भी अब उस तरह से कबूल नहीं हो रही है जैसे कि होनी चाहिए, है ना।
अब आगे देखते हैं आयत 57। वहुवल लजी युरसिलुर रियाह बुशरम बैन यदै रहमतिही, और वो ही है जो भेजता है हवाओं को बुशरा खुशखबरी बनाकर, बैन यदै रहमतिही आगे आगे अपनी रहमत के, हत्ता यहाँ तक के इदा जब अकलत वो उठा लेती हैं सहाबा बादल सिकालन बोझल सुकनाहू चलाते हैं हम उसे, लिबलदिम मैयत तरफ जमीन मुर्दा के, फअंजलना बिहिल मा फिर उतारते हैं हम साथ उसके पानी को, फअखरजना फिर निकालते हैं हम बिही साथ इसके, मिनकुल इस समरात हर तरह के फलों से, कजालिका नुखरिजुल मौता इसी तरह हम निकालेंगे मुर्दों को, लअल्लकुम तज़क्करून ताकि तुम नसीहत पकड़ो। अल्लाह ताला की उलूहियत रुबूबियत के इस बात में ये मजीद दलाइल इस आयत में दिए जा रहे हैं, और मुर्दों को दोबारा जिंदा करने का भी इस बात है इस आयत में। ठीक है, क्या फरमाया, वहुवल्लज़ी युरसिलुर रियाह बुशरम बैना यदै रहमती, और वो ही है जो भेजता है हवाओं को खुशखबरी बनाकर आगे आगे अपनी रहमत के। रहमत, कौन सी रहमत की बात हो रही है? बारिश की बात हो रही है, या रहमत से मुराद क्या है? बारिश है। ठीक है, तो अल्लाह ताला बारिश से पहले जो है कैसी हवाएं भेजता है, आप सब इसको महसूस किया होगा। तो बारिश से पहले अल्लाह ताला पाकीजा नरम ठंडी ठंडी हवाएं भेजता है ना, बारिश की खुशखबरी देती है जो आकर, तो यही बात यहाँ बताई जा रही है। और वो ही है जो भेजता है हवा को खुशखबरी बनाकर आगे आगे अपनी रहमत के, हत्ता इजा अकलत सहाबा, हत्ता यहाँ तक के जब वो उठा लेती हैं बादल, कौन उठा लेती हैं? ये हवाएं अल्लाह के हुक्म से बादलों को उठा लेती हैं, है ना। बादल देखें कितने भारी होते हैं, पानी से भरे हुए जो बादल होते हैं, लेकिन किस तरह जो है आसमान में रुई की तरह उड़े होते हैं, ये हवाएं इतने भारी बादलों को उठा लेती हैं। फिर क्या होता है, सिकालन ये बोझल बोझल बादल है, सहाबन सिकालन बोझल बादल, सुखनाहू चलाते हैं हम उसे, यहाँकते हैं हम उसे, लिबलदिम मैयत तरफ जमीन मुर्दा के। अब अल्लाह ताला इन हवाओं को हुक्म देता है और ये हवाएं इस इन भारी भारी बादलों को उठा लेती हैं, हांकते हुए ले जाती हैं कहाँ, एक मुर्दा जमीन की तरफ। ठीक है, फअंजलना बिहिल माअ फिर उतारते हैं हम साथ इसके पानी को, यानी कि अल्लाह उन भारी बादलों को ऐसी जमीनों की तरफ भेजते हैं जहां बहुत वक्त से जो है पानी नहीं पड़ा होता है, तो वहां फिर ये जाकर बरसते हैं। और फिर क्या होता है, फअखरजना बिही मिन कुल थमरात फिर निकालते हैं हम साथ इसके हर तरह के फलों में से। ठीक है, तो जब बारिश पड़ती है उस मुर्दा जमीन पर तो वो मुर्दा जमीन जिंदा हो जाती है, उसमें सब्जा उग जाता है, दरख पेड़ पौधे हरे भरे सब निकल आते हैं, है ना। और बारिश की वजह से जब वो पड़ती है तरह तरह का रिस्क पैदा हो जाता है, लेकिन कब होता है, जब अल्लाह चाहता है तभी होता है। ठीक है, अपने आप नहीं हो जाता है, वो भी अल्लाह के हुक्म से होता है। तो बारिश का बादलों से जो नाजिल होना है ये भी अल्लाह की कुदरत की अलामत है, ये चीज भी हमें यहाँ पता चल रही है। ठीक है, और जो सबसे बड़ी बात जो यहाँ बताना चाह रहे हैं अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं, कज़ालिका नुखरिजुल मौता लअल्लकुम तज़क्करून, इसी तरह हम निकालेंगे मुर्दों को ताकि तुम नसीहत पकड़ो। इसी तरह हम मुर्दों को निकालेंगे, यानी कि ये जो पूरा प्रोसेस हो रहा है इसको देखो जरा, इसमें गौर व फिक्र करो, देखो कि बारिश जो है किस तरह होती है, किस तरह जो है ये मुर्दा जमीन जिंदा हो जाती है, और इसमें बरसों से पड़े हुए जो बीज होते हैं वो बीज किस तरह निकल आते हैं, और हरी हरियाली छा जाती है सब जगह, और उस पे फिर जो है फूल और फल वगैरह फिर बाद में निकल आते हैं, खेत जो है लहलहा जाते हैं, और मजीद जो है कीड़े मकोड़े भी आप देखते हैं बरसात में किस तरह वो भी पैदा हो जाते हैं। तो इसी तरह इंसान गौर व फिक्र करे, देखे कि किस तरह इंसान को अल्लाह ताला आखिरत में भी मुर्दा इंसान को इसी तरह जो है फिर से उगा देगा, फिर से जो है जिंदा कर देगा, मुर्दों को भी जिंदा कर देगा। तो अपने आखिरत के यकीन, आखिरत पर यकीन को पुख्ता कर लो, इससे जरा सबक ले लो इस मिसाल से। हाँ, उस वक्त भी क्या होगा, आसमान से बारिश बरसेगी ना, जो 40 दिन तक जमीन पर बारिश बरसती रहेगी बरसती रहेगी, और फिर इस बारिश की वजह से क्या होगा, जो मुर्दे हैं वो उनके जो है कब्रों से जिस्म इसी तरह उगेंगे जिस तरह जो है जमीन से दाने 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 जो है वो उगाते हैं, इसी तरह जो है अल्लाह ताला मुर्दों को निकालेंगे ताकि तुम नसीहत पकड़ो। तो ये सब मिसालें अल्लाह ताला इसीलिए दे रहे हैं कि हम इन मिसालों में गौर व फिक्र करें और नसीहत पकड़ें कि ऐसा होगा,
ऐसे ही गफलत वाली जिंदगी मत गुजारते रहो। ये मत सोचो कि यही जिंदगी सब कुछ है, बस खत्म, मर जाएंगे खत्म हो जाएगा। मरो, मर के खत्म नहीं होने वाला है, दोबारा उठाए जाओगे, तुम्हारा हिसाब किताब लिया जाएगा, इसलिए उसकी तैयारी करो। अल्लाह ताला हमें नसीहत देना चाहते हैं, ठीक है। अगली आयत और देख लीजिए, आयत 58। वल बलदु तय्यिबु यखरुजु नबातुहु बिइज्नि रब्बी, और जमीन पाकीजा निकलती है नबातात उसकी इज़न से उसके रब के। वल्लज़ी खबुसा, और वो जो खराब हो गई, ला यखरुजु इल्ला नकिदा, और वो जो खराब हो गई नहीं निकलती उससे मगर नाकिस। कज़ालिका नुसर्रिफुल आयाती, इसी तरह हम फेर फेर कर लाते हैं निशानियां, लिकौमी यशकुरून, उन लोगों के लिए जो शुक्र करते हैं। अब बात हो रही है वल बलदु तय्यिबु, और जमीन पाकीजा, यानी कि पाकीजा जमीन, नबातुहु नबातात उसकी जो होती है, वो जो पाकीजा जमीन होती है वो नबातात अपनी निकालती है, उसमें से नबातात होती है, पैदावार होती है, कैसे? बिइज्नी रब्बी, अपने रब के इज़न से। यानी कि वो इलाका या जमीन जो जरखेज होती है, करामद होती है, वो अपनी नबातात निकालती है, लेकिन वो नबातात खुद नहीं निकल रही है बल्कि अपने रब के इज़न से निकल रही है। रब का हुक्म होगा तभी जो किसान ने बीज डाला है वो बीज उग के अच्छे से फसल देगा, अगर रब का हुक्म नहीं होगा तो कुछ नहीं हो सकता, ठीक है। तो बिजनी में इस बात की ताकीद है कि सिर्फ इंसान के करने से चीजें नहीं होती हैं, बल्कि रब का इजन होता है, हुक्म होता है, तो ही वो नबातात उगती है, तो ही वो काम होते हैं। तो बिजनी रब ही। और दूसरी चीज ये है कि वल बलदु तय्यिबु, जमीन पाकिजा, जो पाकिजा जमीन होती है ना, तो वो नबातात देती है, वो पैदावार देती है अच्छी, ठीक है। क्योंकि दूसरी तरफ क्या फरमाया, वल्लज़ी खबुसा, और वो जो खराब हो गई, यानी कि जो जमीन खराब है ना, ला यखरुजु इल्ला नकीदा, नहीं निकलती मगर नाकिस, यानी कि उसकी नबातात क्या होती है, नाकिस होती है, बेकार होती है, जो जमीन घटिया होती है ना, जैसे पथरीली जमीन है, रेतीली जमीन है, नमकीन वाली जमीन है, तो उससे बस क्या निकलता है, झाड़ झंखाड़ी उगते हैं ना, थोड़ी बहुत नबातात होती है मुश्किल से पैदा वहां। और नकीदा, नकिद किसे कहते हैं, दो दो मायने आते हैं इसमें, कलील मिकदार वाली चीज जिससे फायदा ना उठाया जा सके, या दूसरा सख्त चीज जो अपनी शिद्दत की वजह से खैर बरकत से रोकने वाली हो। तो खराब जमीन खराब ही पैदावार देती है जिसमें कोई खैर बरकत नहीं होती, और पाकीजा जमीन अच्छी पैदावार देती है। तो बेसिकली ये मिसाल देकर यहाँ पे समझाया जा रहा है मोमिन और गैर मोमिन की सिफात, साले और गैर साले की जो है सिफात यहाँ बताई जा रही है इस मिसाल के जरिए। बहुत इंपॉर्टेंट आयत है, ये गौर से सुने, है ना। और इस पाक और नापाक जमीन के सिलसिले में एक हदीस भी बयान की है। हदीस से हमें पता चलता है कि वही को जो है ना, वही को बारिश से तस्बीह दी गई और जमीन को इंसानों के दिलों के साथ तस्बीह दी है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने हजरत अबू मूसा अलअशरी रजी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत को बयान किया है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने जिस इल्म और हिदायत के साथ मुझे मबूस फरमाया है, इसकी मिसाल उस मूसलाधार बारिश की सी है जो जमीन पर बरसी, तो उसमें से कुछ ऐसी साफ जमीन थी जिसने पानी को कबूल किया और बहुत ज्यादा घास और जड़ी बूटियां उगाई, और जमीन के कुछ टुकड़े ऐसे थे जिन्होंने पानी को रोक लिया, तो इससे अल्लाह ताला ने लोगों को फायदा पहुंचाया जिन्होंने इसे पिया और पिलाया, और उसे उससे जो है जरात के लिए, खेती बाड़ी के लिए इस्तेमाल किया, और जमीन के कुछ टुकड़े चटियल मैदान हैं जिन पर बारिश तो बरसी मगर उन्होंने ना तो पानी को रोका और ना ही घास को उगाया। बस ये मिसाल उस शख्स की है जो अल्लाह के दीन में समझबूझ हासिल करे और उसे वो चीज नफा पहुंचाए जिसके साथ अल्लाह ताला ने मुझे मबूस फरमाया है, उसे वो सीखता भी है और सिखाता भी है। और ये मिसाल उस शख्स की सी है जो इसके साथ सर ही ना उठाए और ना अल्लाह ताला की इस हिदायत को कबूल करे जिसके साथ मुझे भेजा गया है। यानी कि क्या पता चला, जिस तरह जमीन के कुछ हिस्से बारिश पाकर खूब पैदावार लाते हैं और कुछ हिस्से पानी को कबूल ही नहीं करते, इसी तरह वो इंसान जिनका दिल अच्छा होता है ना, जो हिदायत के प्यासे तलबगार होते हैं,
तो उन पर भी जब रूहानी बारिश पड़ती है, ये इल्म हिदायत कुरान और सुन्नत की तालीम की बारिश पड़ती है ना उन पर, तो वो उसको जज्ब कर लेते हैं। फिर क्या होता है, उससे खुद भी फायदा उठाते हैं और दूसरों तक भी वो खैर को पहुंचाते हैं। जैसे जब पौधे उगते हैं ना, तो मालिक खुद भी उससे फायदा उठाता है और दूसरों को भी उसका फल देता है। लेकिन जो चटियल जमीन है, पथरीली सख्त जमीन है ना, जब उस पर बारिश पड़ी तो क्या हुआ, सब पानी बह गया, उसने कुछ जज्ब भी नहीं किया है ना, कोई फायदा नहीं पहुंचा ना उसे ना किसी और को। तो इंसान भी जब सख्त दिल के होते हैं ना, तो वो भी इल्म हिदायत को कबूल नहीं करते, उनको कुछ फायदा नहीं होता उससे, बल्कि उल्टा क्या होता है, कुफ्र और शिर्क में और ज्यादा बढ़ जाते हैं ऐसे लोग। इब्ने कय्यूम रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, बस वो वही जो अल्लाह आसमान से दिलों पर उतारता है, अल्लाह ने उस वही को पानी के साथ तशबीह दी है जो आसमान से जमीन पर उतरता है और उसके साथ जमीन को जिंदगी मिलती है। बस बारिश के पानी से भी जिंदगी हासिल होती है और कुरान से दिलों को जिंदगी हासिल होती है। सुभान अल्लाह, कुरान से दिलों को जिंदगी हासिल होती है। तो जो वही पर ईमान लाता है, उसके साथ तज़किया करता है, तो उसकी जिंदगी खैर और भलाई का बाइस होती है। तो देखे ना, मोमिन जो होता है ना, खुद भी पाकिजा होता है और उसका अमल भी पाकिजा होता है, और गैर मोमिन खुद भी खबीस होता है और उसका अमल भी खबीस होता है। गैर मोमिन जो गैर साले शख्स है, जब कुरान सुनता है या कोई खैर की बात सुनता है, तो उस पर कोई असर नहीं पड़ता, दिल सख्त है ना, जमीन खबीस है ना, तो उस पर कोई असर नहीं पड़ता है और ना ही वो किसी और को भी खैर पहुंचाता है। तो यही बात यहाँ मिसाल देके समझाई जा रही है। ठीक है, फाइनली आखिर में पहुंच क्या फरमाया, कज़ालिका नुसर्रिफुल आयाति लिकौमी यशकुरून, इसी तरह हम फेर फेर कर लाते हैं निशानियां उन लोगों के लिए जो शुक्र करते हैं। अल्लाह ताला ये निशानियां या आयात जो हैं, कुरान की आयात भी फेर फेर कर बयान करते हैं है ना, बार बार आप सुनते हैं, सेम सेम आयतें भी पढ़ते हैं, और जो निशानियां हैं, जो कायनात की निशानियां हैं, कौनी निशानियां हैं, वो भी अल्लाह ताला जो है हमें बार बार दिखाते हैं, ताकि हम ये निशानियों से इबरत पकड़े, सोचे समझे। लेकिन ये निशानियों से फायदा कौन उठाते हैं, लिकौमी यशकुरून, उन लोगों के लिए जो शुक्र करते हैं। जो शुक्रगुजार लोग होते हैं वही फिर फायदा उठाते हैं निशानियों से, इन आयतों से, क्योंकि उनको इनकी अहमियत पता होती है ना, वो इनकी कदर करना चाहते हैं, इसलिए फरमाया इसी तरह हम फेर फेर कर लाते हैं निशानियां उन लोगों के लिए जो शुक्र करते हैं। वा आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।